दोस्तों आज जो नुस्खा आप देखने वाले हैं इसे बुजुर्ग लोग सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते थे और फायदे ऐसे कि आप भी जानकर हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले एक आलू ले और थोड़ा सा नमक लगाकर अच्छे से साफ कर ले। अब आलू को उसके 1/3 हिस्से से काटे और चम्मच से अंदर का गुदा निकाल दे। अब इस खाली हिस्से में 4-5 दाने मिश्री डाले, साथ में थोड़ा सा गोजीबेरी या किशमिश डालें। फिर ऊपर वाला ढक्कन वापस रखें और टूथपिक से दोनों को फिक्स कर दें। अब इसे एक कटोरे में रखकर ढक दें और 30 मिनट तक भाप में पकने दें। 30 मिनट बाद जब आलू बाहर निकलेगा तो देखिए बिल्कुल सुनहरा खुशबूदार मीठा आलू रस तैयार है। इसे पीने से गले की जलन में आराम मिलता है, लगातार खांसी रुकती है और सुबह की सुस्ती भी दूर होने लगती है।